साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे हमदर्द जोशीना। साथियों हमदर्द जोशीना एक यूनानी पद्धति रेमेडी है। साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे जो है और फूड सप्लीमेंट शॉप पे आसानी से ये मिल जाएगी। साथियों ये हर्बल मेडिसिन है, इसमें किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं है। सबसे पहले जानेंगे इसके डिस्क्रिप्शन के बारे में, हमदर्द जोशीना है क्या, साथ ही साथ इसके कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे, डोजेज एंड डायरेक्शन फॉर यूज एंड साइड इफेक्ट एमआरपी की बात करेंगे। साथियों जोशीना हर्बल मेडिसिन मेड फ्रॉम 12 इसेंशियल हर्ब्स, इसके अंदर 12 ऐसी जड़ी बूटियां मिली हैं जिससे ये बन के तैयार हुई है। एंड इट हेल्प्स इन द प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट ऑफ कॉमन कोल्ड एंड कफ। साथियों सर्दियों में क्या होता है कि गले में इचिंग होने लगती है, खराश हो जाती है, आंखों से पानी आने लगता है, छींकें बहुत आती हैं, बहुत तेजी से जुकाम हो जाता है। ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है और तुरंत ही सर्दी ठीक हो जाती है। ऑल नेचुरल नॉन सेडेटिव फार्मूला इसके अंदर मिले हैं। ये नॉन ड्राउजीनेस है, कहने का मतलब है किसी तरह से इसमें जो है सेडेशन नहीं होगा, नींद नहीं आएगी, झपकी नहीं आएगी। और ये क्या करती है, सभी हर्बल्स मेडिसिन इसमें मिली है। रिलीफ फ्रॉम चेस्ट कंजेशन, और छाती के अंदर जो नमी भरी है, जकड़न है, उसको दूर करती है। स्टिफनेस है उसको दूर करती है। नोज में स्टिफनेस है उसको दूर करती है। खांसी बहुत तेज आ रही है तुरंत उसको राहत पहुंचाती है। साथियों इसमें देखिए लिखा भी है नॉन ड्राउजीनेस फार्मूला, नो अल्कोहल और हर्बल एंड कोल्ड रेमेडी। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसके अंदर तुलसी मिला है, जैसा कि तुलसी में लिखा है प्रिवेंट ऑनसेट द कोल्ड एंड कफ। खांसी अगर आ रही है, जुकाम है, तुरंत लाभ पहुंचाती है। साथ ही साथ इसमें मुलेठी मिली है जो कि एक डिमल्सेंट एंड स्पेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज रखता है। और ये क्या करती है कि रेड्यूस दी थ्रोट इरिटेशन, जो गले में इचिंग होती है, इरिटेशन होता है, उसको तुरंत ठीक करती है। साथ ही साथ इसमें अमलतास मिला है और ये जो है क्या करती है कि सीने में जो जकड़न है, चेस्ट कंजेशन है, उसको दूर करती है, खांसी में राहत देती है। साथ ही साथ रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है उसको भी ठीक करती है। और इसमें अलसी मिला है, उसमें सत पुदीना मिला है साथियों, एंड तुखमी खत्मी मिला है, मुलेठी मिली है, एंड जोजोबा इसके अंदर मिला हुआ है। बहुत सी जो है इसके अंदर कंपोजिशन मिले हुए हैं। साथियों यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया है, कफ एंड कोल्ड की रेमेडी है और थ्रोट में इचिंग है उसमें, और आंखों से पानी गिरता है, जुकाम बहुत तेजी से हो जाता है, नाक बहने लगती है, छींक आती है, स्नीजिंग होती है, गला चौंक हो जाता है, सोर थ्रोट होता है, नेसल कंजेशन हो जाता है, चेस्ट कंजेशन होता है। ऐसे केस में इसका जो है इस्तेमाल किया जाएगा, तुरंत ठीक हो जाता है पेशेंट। और ये बहुत ही अच्छे एक्सपेक्टोरेंट का भी काम करता है। साथियों डोजेस एंड डायरेक्शन की यूज करेंगे तो एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन और डॉक्टर। साथियों इसमें क्या होता है कि इस सिरप को जो है सुबह शाम एडल्ट पर्सन 10 ml 100 ml वाटर, ल्यूक वार्म वाटर, गुनगुने पानी में अगर 10 ml ये सिरप मिला के ले लिया जाए सुबह शाम बिफोर ब्रेकफास्ट एट बेड टाइम, तो तुरंत इसका जो है बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो ट्रूली सेफ है, इसमें सभी हर्बल्स मेडिसिन्स मिली हैं और ये नो साइड इफेक्ट, इसमें किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं है। साथियों इसकी जो एमआरपी है 100 ml की वो 70 रुपीज़ है और बड़े साइज में भी ये मार्केट में अवेलेबल है। हमदर्द लेबोरेटरीज का ये प्रोडक्ट है। यूनानी मेडिसिन्स एंड आयुर्वेदिक शॉप और एलोपैथिक किसी तरह की केमिस्ट दुकानें सभी शॉप पे ये आसानी से मिल जाएगा। तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।